Assalamu alaikum warahmatullah। वेलकम बैक टू माय चैनल वंस अगेन। मैं जमील अहमद खान आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हूँ। मोहतरम दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था वॉवल लेटर साउंड्स। ए के साउंड्स के बारे में हम लोगों ने तफसील से चर्चा की थी। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं आई का साउंड क्या होता है। सबसे पहले तो आज के सबक का जो हेडिंग है, साउंड ऑफ वॉवल वॉवल लेटर आई। आई एक वॉवल लेटर है, 5 में से एक है। इसकी आवाज़ कैसी होती है, इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो बच्चों को बहुत आसानी से इसके इस्तेमाल को समझाया जा सकता है कि कैसे हम लोग आई के इस्तेमाल से अलग अलग तरह के लफ्ज़ों को बना सकते हैं। देखिए, शुरू में हमने बताया था कि आई या कोई भी वॉवल लेटर्स के दो साउंड्स होते हैं। यहाँ पर आई का जो शॉर्ट साउंड होता है वो क्या होता है, उसको देखिए। आई का शॉर्ट साउंड होता है जेर होता है, जेर। उर्दू में अगर देखें जेर होता है, यानी किसी भी हरूफ के नीचे जेर लगा देने से जो साउंड पैदा होता है वही आई होता है। इसका जो लॉन्ग साउंड होता है वह, इसका जो नाम है आई, वही इसका साउंड होता है लॉन्ग। तो अभी हम लोग लॉन्ग साउंड पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, अभी हमें देखना है इसका शॉर्ट साउंड क्या होता है। तो आई के इस्तेमाल से हम लोग अलग अलग ढंग से कैसे लफ्ज़ों को बना सकते हैं, उस पर आइए चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ लफ्ज़ों को बनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ देखिए, पहले उर्दू के हम एक लफ्ज़ को बनाएंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ लेते हैं बे जमा टे, ये दो अलग अलग हरूफ है। इसकी आवाज़ है ब, इसकी आवाज़ है ट। अब हमें क्या करना है, आई का इस्तेमाल करके लफ्ज़ को बनाना है। तो आई को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ देखिए आई का जो क्या होता है साउंड जेर होता है। इसका मतलब यहाँ अगर बे के नीचे हम जेर डाल देते हैं तो इसकी आवाज़ हो जाती है बेजेर बी ट बिट। अब हम लोग जब इंग्लिश में इसी लफ्ज़ को बनाएंगे तो देखिए, ये आपको बे के बदले मैंने लिया बी, इसकी आवाज़ होती है ब, और इसके बाद आय आया है। तो जिस जिस हरूफ के बाद आय आया है ना, उस हर्फ के नीचे जेर लगेगा। यहाँ जैसे बी के बाद आय है तो बा बेजेर बी होगा, और उसके बाद आया ट। तो ब ब का मतलब बे में लगा जेर, तो बेजेर बी ट बिट। और ऐसे पढ़ेंगे इंग्लिश में तो ब ई ट बिट। इसकी आवाज़ होती है ई, इसकी आवाज़ ई होती है, मतलब खींच के नहीं पढ़ना। जो जिस तरीके से जेर की आवाज़ होती है बस वही आई का शॉर्ट साउंड होता है। तो इसको पढ़ेंगे ब ई ट बिट। उर्दू में लिखना होगा तो इस तरीके से लिखेंगे, बे के बाद बी के बदले ब है और आई के बदले हो गया जेर,
और टी के बदले हो गया ट। तो बेटेजेर बिट। अब आइए यहाँ पर SIT, इसके आवाज को पढ़ाना है बच्चों को, नाम नहीं बोलना है SIT नहीं, सिट। अब देखिए मतलब सीन, और सीन के बाद क्या है, के बाद आय है, इसका मतलब सीन के नीचे आपको जेर लगाना है। ये हो गया सिट। अब यहाँ लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल। आर से होता है रिच। CS से होता है डायग्राफ्स में हम लोगों ने पढ़ा था। अब इसको मिलाइए और उर्दू में लिखिए। तो रे, आर के बाद आय है, तो आर के यहाँ रे के नीचे जेर लगाइए, और उसके बाद CS से होता है रिच। इस तरीके से हम लोग लेते हैं। अगर आई से पहले कोई हर्फ ना हो, मान लो सीधे आई लिखा हो, तो बस जो जबर की आवाज होती है उसी को पढ़ना है। इट। यहाँ इसको हम लोग पढ़ेंगे जब कोई हर्फ ना हो और सिर्फ शुरू में आया हो, तो ये समझ लें कि आप अलिफ के नीचे जेर लगा दें। ये हो गया अलिफ टेजर इट। ठीक है। जब आय से पहले कोई हरफ ना हो तो इसको इस तरीके से उर्दू में लिखेंगे, अलिफ के नीचे जेर लगा देना है। जब आय अकेले आया हो तो क्या करना है, अलिफ के नीचे जेर लगा देना है। अलिफ अलिफ ये अलिफ तेजेर इट। चलिए कुछ और शब्दों को हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आपको बता दूं कि जो आई, ये हो गया स्मॉल लेटर, और कैपिटल में हम लोग इसे सिर्फ ऐसे लिखते हैं। इसकी जो आवाज़ होती है वो होती है ई। यानी कि उर्दू में अगर कहा जाए तो जो जेर की आवाज़ होती है वही आई का शॉर्ट साउंड होता है, शॉर्ट साउंड। इसको बगैर खींचे हुए पढ़ा जाता है। अब यहाँ पर मैं दो चार लफ्ज़ों को बनाकर आपको इसके इस्तेमाल से अच्छे ढंग से वाकिफ करा देता हूँ। जैसे लेते हैं हम लोग, जैसे यहाँ शुरू करते हैं हम लोग, जैसे बा, यहाँ लिखते हैं ई चा, तीनों को मिलाते हैं तो हो जाएगा ब ई टा बिट। यानी बी के नीचे हम लोगों ने क्या किया, ब के नीचे जेर लगा दिया, तो बा जेर बी अटा बिट। उर्दू में अगर लिखते हैं तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, बे के नीचे जेर लगा देते हैं और टी के बदले हम लोग ट का इस्तेमाल करते हैं, तो बेटेजर बिट। दूसरा लेते हैं, जैसे FL फ्ला। FL की आवाज निकलती है फ्ला। ई पा फ्लिप। उर्दू में अगर इसे लिखेंगे तो फे, एफ की आवाज हो गई फे, एल की आवाज हो गई लाम और पे। तो FL के नीचे हम लोग क्या करेंगे, जेर लगा देंगे, फ्लिप फ्लिप। तो इस तरीके से क्या हो गया, इसका तलफ्फुज़ हुआ। फिर लेते हैं टा ई का।
टिक। देखिए ये इसकी आवाज होती है ट ई, और इस दोनों की आवाज मिलके होता है क, ट ई का टिक। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि टी की आवाज जो है शॉर्ट साउंड उसका होता है ई, और उर्दू में उसके लिए हम लोग जेर का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग आपको आई का इस्तेमाल करके बहुत सारे लफ्ज़ों को बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे कुछ लफ्ज़ों को लिख रहा हूँ, आप लोग इसके तलफ़ुज़ को खुद से करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताइए कि इसका क्या तलफ़ुज़ होगा सही सही। चलिए मैं कुछ आप लोगों को सबक दे रहा हूँ। जैसे तो ये आपके सामने जो भी लफ्ज़ दिए गए हैं, इसका आप उर्दू में इधर प्रोनाउंसिएशन आप लोग खुद से लिख करके जो है सो प्रैक्टिस कीजिए, खुद से कोशिश कीजिए, देखिए कि आप कहाँ तक जो है इस बात को ढंग से समझ पाते हैं। मैंने बता दिया है कि जब आय शुरू में आए तब उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट, जैसे मान लीजिए यहाँ एक लफ्ज़ हम फिर से बता दूं कि आई, और मान लीजिए यहाँ दिया हुआ है एम। तो यहाँ पे क्या है कि आई शुरू में आया है तो आप क्या करें, अलिफ के नीचे जेर डाल दें, और मीम के लिए मौ आता है तो अलिफ मीम जेर इम। तो इस तरीके से इसका आवाज़ निकलेगा। लेकिन अगर आई से पहले यही, अगर हम आई एम से पहले कोई दूसरा शब्द आ जाए, जैसे मान लीजिए ले लेते हैं टी, तो ट ईमा टिम, तब क्या करेंगे, इस ट के नीचे जेर डाल देंगे, टी के नीचे हमें जेर डाल देना है, ट ईमा टिम। तब ये चीज़ कैसा हो जाएगा, टी के नीचे जेर डाल के टिम। इस तरीके से बहुत आसान है, बच्चों को आसानी से समझाया जा सकता है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।